दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको वो नुस्खा बता रहा हूँ जो आज सर्दी का जो टाइम चल रहा है, सर्दी के टाइम में सबके ऊपर ये लागू होता है। क्यों कि सर्दी के अंदर जुकाम होना, खांसी होना ऐसी आम बात है। और कई बार होता है कि इतनी बलगम बढ़ जाती है कि हमारी छाती जाम हो जाती है। और फिर ऊपर से आपको मैं बता दूं कि दो ऐसे वायरस रोग चल रहे हैं। एक तो जो आप देख ही रहे हैं कि डेंगू जो बहुत पहले आया था, ये दोबारा से पांव पसारने लग गया है। और दूसरा कोरोना। और दोनों का सबसे पहला काम क्या होता है कि छाती के अंदर बलगम जमा देना, ये सबसे पहला काम होता है। तो ये जब छाती के अंदर बलगम जमता है तो बहुत परेशानी होती है। इससे क्या है, श्वास नली अवरुद्ध होती है और हमें सांस लेने में भी कठिनाई हो जाती है, बेचैनी बढ़ती है, नींद नहीं आती, ये सब प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो जिसके बलगम बढ़ जाए उसके लिए मैं एक घरेलू नुस्खा आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों बढ़ते हैं नुस्खे की तरफ। इससे पहले कि आप जान लें, मैं हूँ रविगिरी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल रविगिरी बाबा का सच। और जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो मिल सके। तो दोस्तों मैं बता रहा हूं कि किस प्रकार आपको नुस्खा ये करना है। आपको क्या लेना है, अगर इस प्रकार की बलगम वाली खांसी हो जाए, बलगम बाहर नहीं निकल रहा है और छाती एकदम जाम है, तो आपको क्या करना है कि आपको दालचीनी लेके और पीस के छोड़ देनी है। ये मैं हर इंसान से कहता हूं कि सर्दी का टाइम है और ये वायरस का टाइम है, इसलिए हर घर में पीसी हुई दालचीनी जरूर होनी चाहिए। तो दालचीनी पीसी होगी, आप उसकी दालचीनी की 3 चुटकी दालचीनी ले लीजिए, ज़्यादा नहीं लेनी है, 3 चुटकी आप दालचीनी ले लो और 2 चुटकी उसके अंदर सेंधा नमक मिला लो। सेंधा नमक पिसा हुआ 2 चुटकी मिला लो। और आप ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच शहद ले लीजिए और दोनों चीज़ों को शहद में मिक्स कर लीजिए। आपको क्या करना है कि इसको सुबह नाश्ता करने के बाद में लेना है और शाम को सोते वक्त लेना है। 2 टाइम लोगे और 3 दिन लोगे तो देखना आपका बलगम कुछ अंदर सूख जाएगा, कुछ बाहर आ जाएगा, बलगम अंदर नहीं रहेगा। आपको इसकी एक छोटा सा दूसरा नुस्खा और बता रहा हूँ, बड़ा टेस्टी भी है और आपको अच्छा भी लगेगा करते हुए। तो मैं दूसरा नुस्खा भी आपको बता दूं कि आपको क्या करना है, काली मिर्च ले लेनी है, 5 काली मिर्च ले लेनी है और 1 चुटकी उसके अंदर दालचीनी पाउडर डाल लेना है। थोड़ा सा उसके अंदर सेंधा नमक डाल लेना है और थोड़ा अदरक डाल लेना है, इतना सा टुकड़ा अदरक का डाल लेना है। और आपको 1 ग्राम हल्दी डाल लेनी है, 1 ग्राम हल्दी। और जितनी आप चाय पीते हैं यानी 1 कप पानी लेना है, 1 कप पानी के अंदर ये सब चीज़ें डाल देवें और डाल के इसको अच्छी तरह उबाल के छान लेवें। छानने के बाद में इसमें आधा नींबू निचोड़ लेवें और फिर इसको चाय की तरह थोड़ा ठंडा होने के बाद में, इतना ज़्यादा गर्म भी मत पीना, इसको थोड़ा थोड़ा हल्का गर्म रहे तब इसको पीना शुरू करना। और फिर देखना कि साथ का साथ ये बलगम किस प्रकार बाहर निकलता है और किस प्रकार खांसी में आपके आराम मिलता है। आप चाय का कप रखोगे नहीं, ये चाय जो मैंने बताई है, ये चाय का कप रखोगे नहीं कि उससे पहले आपकी खांसी बंद हो जाएगी। और कुछ ही दिन ये करोगे तो आपका पूरा का पूरा बलगम बाहर निकल जाएगा और खांसी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा नुस्खा, आप मेरे को कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार दोस्तों।